अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल-रहमान, होमियो फिज़िशियन। आज हम बात करेंगे खांसी के मतलब, यानी खांसी कितनी तरह की है और इनकी वजह क्या है होने की, और इसमें जो होमियो की मेडिसिन है वो कौन कौन सी हैं। खांसी तीन तरह की होती है, एक होती है खुशक खांसी और दूसरी होती है बलगमी खांसी और तीसरी होती है तशनजी खांसी। ठीक है। और जो बलगमी खांसी होती है ये ब्रोंकाई सोजश में साथ बलगम का खराज भी हो तो उसमें बलगमी खांसी हो जाती है। अगर खुशक खांसी हो तो ये हल्क लेयरनेस और ब्रांकस की सोजश की वजह से ही होती है। और अगर तशनजी खांसी हो ज़्यादा तो वो वजह होती है या तो एलर्जी होती है या फिर काली खांसी हो जाती है, जिस वजह से तशनजी खांसी हो जाती है। तो आज हम बात करेंगे इसके मतलब ये क्यों होती है और ये अगर इस हो जाती है तो इसके में होमियो की कौन कौन सी मेडिसिन आती हैं। ठीक है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। और साथ में मैं एक ये भी बता दूं कि इसमें जो मेडिसिन मैं दूंगा उसका फ़ायदा ये है कि अगर आपको नज़ला भी है साथ में और साथ में इन्फ्लुएंजा भी है और खुशक खांसी है, चाहे बलगमी खांसी है, चाहे तशनजी खांसी है, चाहे पुरानी खांसी है, उन सब के लिए ही ये एक मुनफरद दवा है। इसका बहुत ही फ़ायदा है। यानी अगर किसी को पुराना मसला है, यानी खांसी लगातार रहती है या नज़ला ज़ुकाम खांसी छींकें आती रहती हैं, तो उनके लिए भी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसमें वो सारी वेल नोन मेडिसिन शामिल हैं जो कि एक अच्छी मेडिसिन के तौर पे काम करेंगी, यानी एक रिलायबल बेहतरीन मेडिसिन है। यानी इसका रूटीन में यूज़ करते हैं लोग, उनमें कभी दफ़ा ऐसी मेडिसिन नहीं होती जो कि इन सारे मसलों को एक दफ़ा हल कर सकें। तो इसमें ये सारी मेडिसिन हैं, यानी अगर आपको मसला है तो आप इसका लेके अपने उस बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि ये नज़ला जो ज़ुकाम का तल्लुक़ है ये इन्फेक्शन से होता है, जिसमें नाक और नाक से महलक जो खलाओं की म्यूकस झिल्ली होती है जो उसकी वो मुतासर हो जाती है, जिससे फिर छींकें और नाक से कसरत पानी का निकलने लग जाता है। ठीक है। सादा और आम मामूली सी ठंड से वजह से नज़ला ज़ुकाम बुखार की हालत हो सकती है। सर दर्द और कान की सोजश से शुरुआत होती है। हलक में इससे नज़लावी रतूबत के गिरने से पोजल नेज़ल ड्रिप से इन्फेक्शन हो जाती है और तनफ़ुसी नाली के अज़ा तक रसाई हासिल हो जाती है इससे, मसलन ब्रोंकाई सोजश वगैरह हो जाना और नज़ला ज़ुकाम के फ़रोग़ पाने पर मुख्तलिफ़ किस्म की खांसी हो जाना। खांसी तरक़ीक़त ज़ेर तनफ़ुस नाली की आगे मैंने बताया कि जो इसके ज़ेर तनफ़ुस नाली होती है उसकी म्यूकस झिल्ली में खराश हो जाती है, जिस वजह से खांसी हो जाती है। और ये खांसी खुशक भी हो सकती है, बलगमी भी हो सकती है और तशनजी भी हो सकती है। खुशक खांसी का तल्लुक़ जो है वो हल्क लेयरनेस और ब्रांकस की सोजश की वजह से है और ये असाबी वजूहात की वजह से होती है। और दूसरी बलगमी खांसी ब्रोंकाई सोजश के बलगम के खराज वाली हालत में होती है। ठीक है। और जो तशनजी खांसी है वो एलर्जी या काली खांसी में होती है। तो ये था हमारा आज मतलब बताने का मकसद कि ये क्यों होते हैं और इसकी फिर अलामत क्या हैं, और इसके लिए होमियो में जो मेडिसिन आती है वो अब आपको बताता हूँ। इसमें आपको मैं दो तीन चीज़ें बताऊँगा। एक तो टैबलेट्स हैं, ठीक है, वो, और इसके साथ एक सीरप मैं आपको बताता हूँ। यानी ये दोनों ही बहुत इफ़ेक्टिव हैं और ये शवाबे डॉक्टर विलियम शवाबे इंडिया की यानी बनी हुई है। यानी ये इंडिया में नहीं बनी लेकिन इंडिया में इसकी पैकिंग होती है जो जर्मनी की मेडिसिन और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसका नाम है अल्फ़ा सीसी टैबलेट्स, यानी ये अल्फ़ा सीसी के नाम से टैबलेट्स हैं और बहुत ही वेल नोन मेडिसिन है इसमें शामिल। ठीक है। इसमें जो कंपोजिशन है उसमें ब्रायोनिया है, एपिकॉक है, आरम है, एंटमोनियम सल्फ है और साथ में ड्रोसरा है। ये सारी मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। यानी अगर बंदे को नज़ला भी है, ज़ुकाम भी है, इन्फ्लुएंजा की शिकायत है, चाहे खांसी की शिकायत है, चाहे बलगमी खांसी है, चाहे खुशक खांसी है, चाहे तशनजी खांसी है, आपको ये नहीं है आपने खुशक खांसी के लिए अलग लेनी है, दूसरे के लिए अलग लेनी है, नहीं। अगर आप यही ले लें तो आपको कोई भी खांसी हो आपको यह मसला हल हो सकता है। ठीक है। आप के लिए ये मेडिसिन लेके भी अपना मसला हल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा साथ में एक हेल्पिंग तौर पे एक सिरप भी मिल जाता है इसका, उसमें भी काफ़ी वेल नोन मेडिसिन शामिल है और उसका नाम है टोसिस्टिन सिरप, यानी टोसिस्टिन के नाम से ये सिरप है और इसमें 5 वेल नोन कम्बिनेशन मेडिसिन है शामिल हैं। ठीक है। बहुत ही इफ़ेक्टिव है। सुबह दोपहर शाम एक चम्मच इसका ले लेना है और साथ में ये गोली एक दो गोली
सुबह दोपहर शाम आपने ये टैबलेट की लेनी है। थोड़े दिन के इस्तेमाल से अगर आपका एक्यूट मसला है तो जल्दी ठीक हो जाएगा, अगर क्रोनिक है तो कम से कम इसको आप 15-20 दिन 1 माह करें, इंशाल्लाह आपका जो मसला मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा और दोबारा आपको शिकायत नहीं होगी। तो इसके साथ हमारी वीडियो का ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, अगर लाइक भी करे और साथ में शेयर भी अगर किसी को करना है तो कर दे। किसका किस मसला है तो उसको चलो पता चल जाएगा कि कौन सी मेडिसिन किस तरह इस्तेमाल करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।